हाय गाइस, खुशबू यार एंड आज मैं आपको एक प्रोडक्ट का रिव्यू देने वाली हूँ। लेकिन इसके पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज़ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू देने वाली हूँ वो पिछले 1 मंथ से मैं यूज़ कर रही हूँ और जिसका नाम है लैक्टो ब्लीच टैन रिमूवर और ये नेचर एसेंस कंपनी का है। और इसके जो की इंग्रेडिएंट्स है वो है मिल्क एंड हनी। और ये जो ब्लीच है ये अमोनिया फ्री है, ये आपके फेशियल हेयर को कलर बिल्कुल भी नहीं करेगा। और ये क्रीम कलर का होता है, इसका जो कलर होता है वो क्रीम कलर का होता है। और एक टब में आता है, एक टब टाइप का इसका जार होता है, उस जार में ये आता है। और आप इसे डेली भी यूज़ कर सकते हो। बेस्ट पार्ट इज़ आप इसे डेली यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि लोग जैसे देखते हैं कि ये ब्लीच है सोचते हैं कि इसे डेली यूज़ नहीं किया जा सकता या फिर ये हमारे फेशियल हेयर को कलर कर देगा या इस तरह से अमोनिया होगा इसमें। लेकिन ये अमोनिया फ्री है और आप इसे डेली यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी आप अपना दिन ख़त्म करके शाम को घर आते हैं, लाइक धूप में जाते हैं या वापस आते हैं, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं अपने टैन को रिमूव करने के लिए, क्योंकि ये एक टैन रिमूवल प्रोडक्ट है। और इसका प्राइस जो है गाइज़ वो 100 रुपीज़ है। आप इसे कहीं किसी भी लोकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं, या तो मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं या फिर आप इसे किसी भी लोकल कॉस्मेटिक स्टोर से ख़रीद सकते हैं। गाइज़ अब आते हैं इसके रिज़ल्ट पे। जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा कि मैं इसे पिछले 1 मंथ से यूज़ कर रही हूँ। अब मैं आपको इसका रिज़ल्ट बताती हूँ। गाइज़ मेरे लिए इस प्रोडक्ट ने बिल्कुल भी वर्क नहीं किया। ये मेरे लिए टोटल मनी वेस्ट प्रोडक्ट है। मुझे कोई भी ड्रास्टिक चेंज देखने को नहीं मिला। मैं पिछले 1 मंथ से इसका यूज़ कर रही हूँ, लेकिन इसका बिल्कुल भी कोई भी रिज़ल्ट मुझे देखने को नहीं मिला। हाँ, थोड़ा बहुत लगता है जैसे ही आप इसे यूज़ करते हैं, क्योंकि ये एक पैक की तरह होता है, तो इसे यूज़ करने का जो तरीका होता है वो भी मैं बता देती हूँ। इसका जो यूज़ करने का तरीका है वो ये एक पैक की तरह होता है, तो इसे आपको एक पैक की तरह लगाना होता है। 15 टू 20 मिनट के बाद इसे वॉश कर लेना होता है नॉर्मल वाटर से, ठीक है। लेकिन मैं इसे पिछले 1 मंथ से यूज़ कर रही हूँ और मुझे कोई भी रिज़ल्ट देखने को नहीं मिला। थोड़ी देर के लिए बस फेस जो है हमारा मैट हो जाता है और उसके बाद फिर से नॉर्मल हो जाता है। फेयरनेस के लिए या टैन रिमूवल के लिए आई डोंट थिंक कि ये वर्क करेगा। मेरे लिए तो नहीं किया गाइस, हो सकता है आपके लिए करे। मैं तो सिर्फ यही एडवाइस देना चाहूँगी कि प्लीज़ आप ये प्रोडक्ट मत खरीदिए, क्योंकि ये टोटल वेस्ट ऑफ मनी है। टोटल आप इस पे पैसे वेस्ट करेंगे। मुझे नहीं लगता कि आपको ये प्रोडक्ट ख़रीदना चाहिए। गाइस आज की मेरे जो वीडियो है इसमें मैं यही रिव्यू करना चाहती थी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि ये प्रोडक्ट का रिव्यू आपको कैसा लगा और आज आगे आप मुझसे कौन से प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू जानना चाहते हैं। ओके गाइस, थैंक यू।